एक तरफ तो है ना डोंट टू पूरी दुनिया का मैं भूचाल मचाए हुए है पूरी दुनिया में भूचाल मचा रखे उसने किसी के का बुम नहीं आ रहा सब का मतलब ना नाकोचने चबा रखे हैं दूसरी तरफ स्पेशल ऑफर दे दिया इसने गुजरातियों के लिए विशेष तौर पर ऑफर गुजरातियों के लिए कि इनका इलाज किया जाएगा सिर्फ यहीं तक नहीं कि भाई इनको यहीं पर छोड़ दिया जाएगा आगे तक इलाज आगे तक, इलाज। आगे तक का इलाज बांध दिया तुम्हारा दूसरी तरफ पंजाब के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है भाई अब बाटो मिठाई बताएंगे आपको ध्यान से सुनते जाना यहाँ पे है ना एक बार न्यूज़ चलाई थी मंडिया और उसके दलालों ने ये देखो जी ट्रंप के राइट हैंड है काश पटेल गुजरात से है संबंध ये है वो है मतलब पूरी न्यूज चलाई थी भाई वो बना दिए अब भी डायरेक्टर बना दिए ये बना दिए वो बना दिए मतलब पावर में लेके आ गए दूसरी तरफ काश पटेल की ए के कार्यवाहक निदेशक पद से छुट्टी गुजरात से है नाता अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने शपथ लेने के बाद अपनी टीम में भारतीय मूल के काश पटेल को बड़ी जिम्मेदारी दी थी पटेल को ट्रंप ने आते एफबीआई का निदेशक बनाया था अब खबर है कि उनको अल्कोहल, तंबाकू हथियार एवं विस्फोटक ब्यूरो एटीएफ के कार्यवाहक निदेशक के पद से हटा दिया गया है क्यों क्योंकि यहाँ पर इन्होंने दिखा दिया ये तो गुजरात का है भाई गुजराती ये होते हैं गुजराती वो होते हैं जय हो तो नहीं बोलती किसी पनौती की लग तो ऐसा ही रहा है उनकी जगह अब ये पद डैनियल

वेबसाइट पर रजिस्टर्ड थे मीडिया में खबर आने के बाद उसमें बदलाव किया गया न्याय विभाग के एक अधिकारी ने पटेल को हटाए जाने की पुष्टि की और कहा इसका उनके कार्य प्रदर्शन से कोई लेना देना नहीं अब तक यह स्पष्ट नहीं कि पटेल को औपचारिक रूप से उनके पद से कब हटाया गया है ठीक का है काश पटेल का पूरा नाम कश्यप प्रमोद पटेल है काश पटेल का परिवार मूल रूप से बटोदरा उद्रा का रहने वाला है काश पटेल के माता पिता युगांडा में रहते थे उन्नीस के दशक में काश के माता पिता अमेरिका आए थे काश पटेल का जन्म गार्डन सिटी न्यूयॉर्क में हुआ है उनके पास पेस यूनिवर्सिटी में से कानून की डिग्री नौ सालों तक वकील के रूप में प्रैक्टिस करने के बाद वे अमरीका न्याय विभाग में शामिल हुए थे साल दो में इंटेलिजेंस पर हाउस पार्लियामेंट सेलेक्ट कमेटी का सदस्य बनाया गया था काश पटेल रिपब्लिक पार्टी से जुड़े हैं और ट्रंप के काफी करीबी माने जाते हैं इसलिए हटा दिया वो चलो उसको पद से हटा दिया कोई बात नहीं थी कुछ नहीं भाई लगाते हैं हटाते सब चलता रहता है लेकिन अब ये जो टम्पू टाइप होते हैं ना जो जिनको टम्पू बोलते हैं हम चिंटू मिंटू आजकल तो ये टम्पू हो गया इनका नाम बड़ा हो गया चिंटू मिंटू छोटा सा नाम होता था अब इनका बड़ा नाम है टम्पू अभी टम्पू थोड़ा ध्यान से सुन लें तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खबर है ये छोटी खबर नहीं बहुत बड़ी खबर है तुम जो सोशल मीडिया पर बकवास नहीं करते हो फेसबुक पर इंस्टाग्राम पर या कहीं पर भी जो बकवास करते हो उस पर नजर टेक लिया ट्रंप ने उसी पर नजर टेक ली ट्रंप ने अब जो लोग अमेरिका जाना चाहते हैं उनके लिए वहां जाने जाना पहले की तरह आसान नहीं भले ही आपके पास वैध अमेरिका वीजा या ग्रीन कार्ड हो फिर भी आपको ट्रंप प्रशासन की नई आवर्जन नीतियों के तहत अमेरिकी हवाई अड्डों पर हिरासत निर्वासन या डिवाइस तलाशी का सामना करना पड़ सकता है क्यों सुनो जरा अमेरिका नागरिकता और आवर्जन सेवा जो कि ऑमलैंड सुरक्षा विभाग के एक एजेंसी ने कहा कि इसराइल उसके नागरिक को या याद समुदाय की आलोचना करने वाली पोस्ट शेयर करने पर भी अमेरिका वीजा या निवास परमिट नहीं मिलेगा और ये तो दबा के करते हैं ऐसा ये तो दबा के करते हैं अमेरिका और अधिकारियों ने कहा वो अब सोशल मीडिया गतिविधियों की जांच करेंगे और ऐसे लोगों को वीजा या निवास देने से इनकार कर देंगे यह नीति तुरंत प्रभावी होगी और छात्र वीजा और अमेरिकी अमेरिका में रहने के लिए स्थायी निवासी ग्रीन कार्ड के अनुरोधों पर लागू होगी जो ग्रीन कार्ड होल्डर है ना अगर उन्होंने भी की की होगी पोस्ट की होगी पोस्ट उनको भी डिपोर्ट किया जाएगा यूएसआई के अनुसार हमास फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद लेबनान में हिजबुल्ला और यमन में का समर्थन करने वाली पोस्टों को यह विरोधी सामग्री के रूप में देखा जाएगा वीजा आवेदन प्रक्रिया के दौरान इसे एक नकारात्मक कारक माना जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी डीएचएस की असिस्टेंट सेक्रेटरी फॉर पब्लिक अफेयर्स ट्रिशिया मेकलाफलिन ने कहा दुनिया भर में क्या आतंकी समर्थन समर्थकों के लिए अमेरिका में कोई जगह नहीं हमारे ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं है कि हम उन्हें देश में आने दें या रहने दें उन्होंने कहा कोई भी व्यक्ति जो सोचता है कि वह अमेरिका आ सकता है और ये देवीरोद्दीन सा और आतंकवाद की वकालत करते हुए रह सकता है तो फिर से सोच ले यहां आपका स्वागत नहीं है ये तो थी ये आतंक की अब बात करते पंजाब की पहली बार गोदी मीडिया ने उस न्यूज को माना जो अभी तक नहीं मान रहे थे गोदी मीडिया के अनुसार ही बता देते हैं आपको ठीक है ना गोदी मीडिया ने पहली बार अमृतपाल सिंह के लिए कुछ लिखा दिखाया है कुछ लिखा और दिखाया गोदी मीडिया ने बड़े कमाल की बात है जो अभी तक पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे उसके बारे में बैंड बैनी -बेन स्टैंड जो बोलते रहते थे अमृतपाल सिंह का डिब्रूगढ़ जेल से बाहर आना तय बाईस अप्रैल को हो जाएंगे दो साल क्या कहता है एनएसए राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम एन के तहत असम की डिब्रूगढ़ जेल में बंद एलगाववादी सांसद अमृतपाल का जेल से 22 अप्रैल को बाहर आना तय है अब इसमें कोई अगर मगर या कुछ भी नहीं होगा कि होगा नहीं वो बाहर आएगा इसका बड़ा कारण किसी भी व्यक्ति को के तहत दो वर्ष से ज्यादा समय तक जेल में नहीं रखा जा सकता और बाइस अप्रैल को अमृतपाल के दो वर्ष पूरे हो जाएंगे हालांकि डिब्रूगढ़ जेल से रिहा होने के बाद भी उनकी मुश्किलें खत्म नहीं होने वाली क्योंकि उनके खिलाफ यूएपीए के तहत भी केस दर्ज है ऐसे में पुलिस उसे डिब्रूगढ़ से जरा रे आने के तुरंत बाद फिर गिरफ्तार कर जेल भेजेगी लेकिन वो रहेंगे कहाँ पंजाब के अंदर यहां केस चलता रहेगा अमृतपाल के साथी रहे पप्प्रीत को डिब्रूगढ़ जेल से लाने के लिए अमृतपाल अमृतसर पुलिस की एक टीम वहां चली गई है इससे पहले उनके कई साथियों को जिन्हें उनसे पहले गिरफ्तार करके डिब्रूगढ़ जेल भेजा गया था पर से राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम पहले से हटा लिया गया था उन्हें पंजाब के स्थानीय जेलों में रखा गया है अमृतपाल सिंह को डिब्रगढ़ जेल में रखने की दो साल की अवधि भी बाईस अप्रैल को खत्म हो जाएगी ऐसे में उन्हें पंजाब में लिया जा सकता है लेकिन सत्ता के गलियारों से इस बात को लेकर भी चर्चा है कि इनमें से कुछ को फिर से दूसरे राज्यों की जेलों में भेजा जाएगा सत्ता के गलियारे कौन से समझ रहे हो आप ये जो झाड़ू जपाड़ू पार्टी बैठी है फिर से दूसरे राज्यों की जेल में कौन से राज्य की जेल में भेजेंगे अब क्योंकि अभी इनमें से किसी के खिलाफ अदालत में चालान पेश करके केस नहीं चलाया गया है इसलिए ये विचाराधीन कैदी मानने जाएंगे ऐसे कैदियों को दूसरे राज्य की जेलों में भेजने का कोई प्राविधान नहीं है इसलिए हाल ही में बजट स्तर के दौरान सरकार ने जेल नियमों के मैशन शोधन करने संबंधी बिल पारित करवाया जिसमें कहा गया कि गैंगस्टर और खतरनाक किस्म के विचाराधीन कैदियों को पंजाब से दूसरे राज्य की जेलों में रखा जा सकेगा यहाँ पर अब लोगों को जागना पड़ेगा चूकी यह बिल पारित होने के लिए राष्ट्रपति के पास जाना है वहां इसमें समय लग सकता है पंजाब पुलिस के उच्च अधिकारी का कहना है कि अमृतपाल को पंजाब किए जाने की संभावना है क्योंकि राज्य सरकार ने उनके ने को बढ़ाने के लिए कोई नया आदेश जारी नहीं किया जबकि अवधि समाप्त होने में केवल दो सप्ताह शेष है <coughs> बोलिया था ना नहीं चाल चलेंगे नया मतलब कानून पेश कर दिया इन्होंने कि भाई जो कैदी वो जेल के अंदर है अगर ये लगता है ये राज्य के लिए खतरा उसको दूसरे राज्य की जेल में भेज दिया जाएगा वारत झाड़ू वारत डमरू टम्पू क्या क्या कहें इसको मतलब टम्पू को कितना डर लगता है देखो सच्चाई से सबसे बड़ी बात यह है टम्पू को डर कितना लगता है सच्चाई से यह सोचने वाली बात तो टम्पू इतना मत डर यह डर किसी काम का नहीं है तेरे का किसी काम का नहीं है अभी तक किसी के ऊपर कोई आरोप साबित होया दो साल से लगे हुए कोई आरोप साबित होया कोई आरोप साबित नहीं हुआ लोगों को आवाज उठानी पड़ेगी अपनी आवाज खुद बनना पड़ेगा लोग जब तक आवाज नहीं उठाएंगे ना मिलकर आवाज नहीं उठाएंगे तब तक ये टम्पू ऐसे ही ट्रैक्टर करता रहेगा इस टम्पू की आवाज को अगर दबाना है ना तो इनको बिल्कुल सत्ता से हटाओ इनको भगाओ अगर बचना है तो नहीं तो पंजाब का डीजीपी है ना वो भी है ना ये फूलाड़ा के इशारे पे चलता है आप लोगों की क्या राय है अपनी राय प्रयागंजा रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों दीपक चैनल बात आखिर सच की करेंगे सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की गज के आखो गुरुजी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह